हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको एक अनबॉक्सिंग दिखाने वाला हूं जो कि माउस और कीबोर्ड है वायरलेस। देखते हैं ये माउस कीबोर्ड कैसे हैं और इसकी क्वालिटी कैसे है। मैंने इसको ऑर्डर किया था क्रेड ऐप से और मुझे काफ़ी ऑफर में मिल गया था। ये 800 समथिंग में मिल गया था और इसकी डिज़ाइन काफ़ी अच्छी है, इसलिए मैंने इसको ऑर्डर किया था और मुझे चाहिए था इस तरह से। तो देखते हैं, चलो ओपन करते हैं और क्या है कैसा है। सो शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग। काफ़ी अच्छे से यहाँ तो पैकिंग दिख रही है मुझे। अंदर ओपन करके देखता हूँ अंदर कैसे पैकिंग करके लगी हुई है। काफ़ी खतरनाक, इसको राउंड राउंड करके पैक करके भेजा हुआ है। तो साइड में रखते। तो गाइस देखिए, की 5 कॉम्बो वाला है, प्रोटोनिक्स का है और ये इसकी डिज़ाइन इस तरह से रहेगी। ठीक है, ये देखते हैं। और मल्टीमीडिया वायरलेस कीबोर्ड और माउस है और इसके जो है ब्रांड नेम है प्रोटोनिक्स का है। इसमें दोनों है, माउस और कीबोर्ड कलर है जो कि इसका जो कलर है वो ग्रे है और वायरलेस। और इसकी जो एमआरपी यहाँ पर दी गई है 19999 है। तो देखते हैं ये कैसा है और इसकी क्वालिटी कैसी रहेगी। सो मैं ओपन करता हूँ और तो गाइस ये है हमारा कीबोर्ड और माउस। ये इस तरह से इसका माउस आया हुआ है, अच्छा दिख रहा है वैसे। ये इसके अंदर ये रिसीवर है, इसका ये रिसीवर है और ये माउस। इसका कीबोर्ड देखते हैं। ये गाइस इसका कीबोर्ड ये इस तरह से है। ठीक है, काफ़ी अच्छा तो नहीं कह सकते, दिखने में अच्छा है। बाकी इसकी क्वालिटी ठीक है, एवरेज है, ज़्यादा अच्छी भी नहीं है और ज़्यादा बुरी भी नहीं है। और ये भी कीबोर्ड भी इसका जो है ठीक है, एवरेज है, ज़्यादा बेस्ट तो नहीं कह सकते बट ओके ओके। यहाँ पर इसके जो है बैटरीज लगेंगी यहाँ पर और इस तरह से चलेगा। सो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड सब्सक्राइब।